तो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्यों हमारा पेट ऐसी आवाजें निकालता रहता है। वैसे तो हमारा पेट दिन भर ही ऐसी चीजें करता रहता है जिससे कि ये आवाज उत्पन्न होती है। जब आपके पेट में खाना होता है तब ये आवाज दब सी जाती है, उस वजह से ये आवाज हमें सुनाई नहीं देती। बट जब हमारा पेट खाली होता है तब ये आवाज हमारे कानों तक भी पहुंच जाती है। वो कहावत तो आपने सुनी होगी, खाली बर्तन ज्यादा आवाज करता है। अगर आपके पास भी ऐसे ऑसम क्वेश्चंस हैं तो फिर आप कमेंट में शेयर कीजिए, हम आपके कमेंट को अगले वीडियो में फीचर करेंगे।